हेलो एवरीवन दोस्तों आज मैं आया हूँ एक नए रेस्टोरेंट में। दोस्तों आज मैं चिकन लॉलीपॉप दिया हूँ ऑर्डर बनने के लिए। ये आप लोग देख सकते हैं, ये 2 केजी चिकन लेग पीस है। इसे 5 लेग पीस किया गया है, जो कि बहुत ही हैवी और बहुत ही बड़े साइज का है। देखिए दोस्तों, ये भैया फ्राई कर रहे हैं और इसे चिकन लॉलीपॉप बनाया जाएगा। देख सकते हैं आप लोग, अच्छे से ब्राउन भी हो चुका है। दोस्तों देखिए, चिकन अच्छे से फ्राई हो गया है। अब भैया इसे चिकन लॉलीपॉप बनाने जा रहे हैं। तो कौन सी चटनी है भाई? शेजवान, लहसुन मिर्च अदरक मसाला है। दोस्तों देखिए, अदरक लहसुन के पेस्ट से ये फ्राई हो रहा है। ये चिकन लॉलीपॉप बनेगा। ये भैया बना रहे हैं। देखिए, ये भैया का दुकान महुआमा में है, थाना पड़ाव के पास, सुल्तानपुर खास। भैया आपका नाम क्या है? बॉम्बे राकेश चिकन बिरयानी। अच्छा, थाना पड़ाव महुआमा, सुल्तानपुर खास। दोस्तों इनके दुकान पे आप आइए। ये भैया आप चिकन राइस और चिकन लॉलीपॉप और चिकन चिल्ली वगैरह सब बनाते हैं, चाइनीज आइटम। आप इनके शॉप पर आइए और आकर आनंद उठाइए। देखिए दोस्तों, भैया ये क्या डाले हैं आप? चिल्ली है, चिल्ली सोया सॉस। हाँ, लहसुन मिर्च अदरक डाला, बाद में तड़का मारा। अच्छा, देखिए दोस्तों, अच्छे से मिक्स हो गया है सब। दोस्तों देखिए, ये चिकन लॉलीपॉप बन के तैयार हो गया है। इससे मैं आपको खाकर बताता हूँ इसका टेस्ट कैसा है। और देखिए, ये सलाद है और ये चिकन लॉलीपॉप है। इसे मैं खाकर आपको बताता हूँ। दोस्तों ये चिकन लॉलीपॉप एक नंबर का है दोस्तों, बहुत बढ़िया बना है, बहुत ही जूसी। आप लोग देख सकते हैं कितना हैवी है ये। बहुत ही जबरदस्त बना है दोस्तों, वाह क्या स्वाद है। बहुत बड़ा बड़ा पीस है दोस्तों, बहुत हैवी हैवी है।
क्योंकि बहुत टाइम लगता है खाने में। दोस्तों देखिए दूसरा लेग पीस, देख रहे हैं दोस्तों कितना हैवी अभी है।
बहुत ही टेस्टी है दोस्तों, मज़ा आ गया खाकर। वाह, बहुत ज़बरदस्त बना है। दोस्तों इसे आराम आराम से खाते हैं, बहुत लंबा समय हो रहा है। दोस्तों प्लीज़ लाइक शेयर, थैंक यू।